हेलो गाइस, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं 736 MViews। तो आज मैं खोलने जा रहा हूं स्पिनर की रिपेयरिंग करने जा रहे हैं। ये स्पेयरिंग थोड़ा अटक के चलता है, तो इस हिसाब से हम देखेंगे कि क्या होता है इसमें। पूरी वीडियो को देखना और लाइक जरूर से कर देना। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो देख सकते हैं अटक के चल रहा है, इस चीज़ को हम ठीक करेंगे। स्टार्ट। स्पिनर में प्रॉब्लम आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ कि ये स्पिनर में ये प्रॉब्लम ऐसा है कि ये अटक के चलता है, बिल्कुल भी नहीं चल पा रहा है ठीक से। इसमें कोई भी ग्रीसिंग नहीं है। तो जैसे कि आप देखेंगे कि मेरे पास एक नाइफ है और इसके कारण मैं इसका ढक्कन को खोलूँगा। इसका ढक्कन जो हाथ से पकड़ा जाता है, तो बच्चे लोग इसका बिल्कुल भी इस्तेमाल ना करें। बच्चे लोग इस वीडियो से दूर रहें। इस चीज़ को सिर्फ सीखने के लिए बड़े से ही काम करवाएं। तो देखिए, जैसे कि आप देख सकते हैं कि यहाँ से ये निकल गया है, जो इसका बॉल बेरिंग है ये बाहर निकल चुका है इसके कारण, और ये दूसरा वाला जो चिपक चुका है, तो उसको हम अलग कर देंगे। आप जैसे कि देख सकते हैं कि बिल्कुल भी यूज़ नहीं हो रहा है। तो जैसे कि मैं इस नाइफ से इसकी सहायता से आप देख सकते हैं कि इसके ढक्कन को मैं बाहर निकाल दूँगा। तो जैसे कि निकलने वाला है, तो ये निकल चुका है, देख सकते हैं आप। तो इस तरीके से हम इसको अलग कर लेते हैं। जिसका जो बॉल बेरिंग है इसको हम बाहर निकाल देते हैं, जिसके कारण ये चलता है। देखिए अभी इस तरह से बढ़िया तरीके से चल रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो सबसे पहले हम इसके प्लास्टिक के छल्ले को निकाल लेते हैं। उसके बाद हम छल्लों को एकत्र करेंगे, जैसे कि एक साइड में कर देते हैं, जिसके कारण ये बाहर आ जाएगा। तो जैसे कि आप देख सकते हैं बाहर आ चुके हैं सारे छल्ले, हमको इकट्ठा करके रख देते हैं। और दूसरा, इसकी चूड़ी को, जो कि इसको सपोर्ट देता है, इसको बाहर निकालते हैं। जो इसको बाहर निकालने के बाद ही हम इसको फिटिंग करा पाएंगे। तो देख सकते हैं जो ये है बहुत बढ़िया तरीके से हम इसको निकालते हैं नाइफ़ की सहायता से। हाथ से तो ये बिल्कुल भी नहीं निकलेगा। नाइफ़ के एक साइड को हम इस पर मार देते हैं, जिस तरीके से निकलता है, दूसरी साइड का निकालें तो निकल जाएगा बहुत आसान से। कोई भी दिक्कत इसमें नहीं होने वाली है। जैसे कि आप देखते हैं कि चूड़ी से है, जो अंगूठे की साइज़ की है, इसको हम दोबारा से बैठाएंगे। इससे क्या होगा कि बहुत ही ज़्यादा हल्का हो जाएगा। इसको इसलिए निकाला है कि बिल्कुल फ्रीली साइज़ करे, बिल्कुल बहुत बढ़िया तरीके से घूमे, कोई भी दिक्कत ना आए, इसमें रुकावट ना आए। तो इसलिए मैंने इसको निकाला है। तो देख सकते हैं आप कि इसको लगाने का तरीका मैं आपको बता रहा हूँ कि इस तरीके से दोबारा इसको कैसे लगाएंगे। इसके अंदर आप देख सकते हैं मैं इसको इस तरीके से बैठा रहे हैं, सारे बॉल को अपने तरीके से रख रहे हैं, तो इसके कारण ये बिल्कुल फिटिंग से बैठेगा। पूरे तरीके से इसको मैं बैठा रहे हैं, फिर इसको चूड़ी को नीचे करते ही बिल्कुल फिट बैठ जाएगा। तो आप जैसे देखते हैं मैं इसको हाथ को पलट के दिखाता हूँ आपको। अब मैंने सारे बॉल लगा दिए, तो अब नीचे की तरफ करेंगे तो देखेंगे आप कि बॉल इसको बिल्कुल तरीके से बैठ चुके हैं। और इसको मैं आपको मूव करके दिखाता हूँ किस तरीके से स्पिन करता है। तो देख सकते हैं जैसे कि मैंने इसको लगा दिया है। अब इसको मैं मूव करूँगा। देखिए मूव करने पे क्या होता है कि चारों ये बॉल सारे के सारे अपने एक दिशा में हो जाते हैं, जिसके कारण ये फ्रीली साइज हो जाता है। तो अब देखेंगे मैंने एक बॉल इसका जो बचा हुआ था वो भी लगा दिया। अब इसको घुमा के दिखाऊंगा मैं आपको। तो ये देखिए इसका जो प्लास्टिक, इसको बैठा के देखते हैं बैठेगा कि नहीं बैठेगा। एक बार हम इसको घुमा लेते हैं, जिसके कारण ये सारे के सारे छल्ले एक दूसरे से अलग हो जाएंगे। अब इसको बैठा देते हैं। तो देखिए घुमाने पे कितने बढ़िया तरीके से घूम रहा है। ये पंखे में भी होता है, इसे बेरिंग बोलते हैं, इसी तरीके से घूमता है। तो देख सकते हैं आप इसको कैसे लगा रहे हैं। ये खाँचे हैं जो इसके प्लास्टिक के खाँचे, इसको सही तरीके से बैठाया जाता है। इसको जिस तरीके से हम बैठाएंगे, खाँचा इसलिए लगाया जाता है कि ये जो बॉल हैं आपस में चिपके ना। चिपकने के कारण क्या होगा, ये ढीले होकर निकल सकते हैं, इसलिए इसमें प्लास्टिक लगाया जाता है। इसको बॉल को हम एकत्र कर लेते हैं नाइफ़ की सहायता से। देख सकते हैं आप नाइफ़ के सहायता से हम इसको देख सकते हैं आप कि खाँचे में बैठाने की कोशिश कर रहे हैं, और ये बैठ जाएगा इससे कोई दिक्कत भी नहीं होती है। तो ये देखिए स्पिन बढ़िया तरीके से कर रहा है। अब इसकी फिटिंग बैठाने का वक्त आ गया है। तो देखते हैं हम स्पिनर को निकाल लेते हैं और इसके अंदर बेरिंग को फिट कर देते हैं। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मैंने स्पिनर निकाला है और इसके अंदर फिटिंग करता हूँ, लेकिन ये आप देख सकते हैं कि बिल्कुल ढीला हो चुका है, ये चिपकेगा नहीं। तो हमें इस पर ग्लू लगाना पड़ेगा। तो ग्लू है मेरे पास, फेविकोल है, जो कि अच्छा खासा होता है, जो जल्दी से चिपकता नहीं है, लेकिन मजबूत बहुत अच्छा होता है, रबड़ की तरह होता है बिल्कुल। तो ये देखिए इसको उंगली की सहायता से बिल्कुल अच्छे तरीके से हमने इसमें रगड़ दिया है। अब इसको बैठाने की कोशिश करते हैं। देखिए बिल्कुल अच्छे से बैठ जाएगा। बिल्कुल इसमें देखना है कि थोड़ा सा भी ऊपर नीचे ना हो, क्योंकि बाद में ये निकलने पे दिक्कत हो सकती है और दोबारा ये नहीं चिपक सकता। इसलिए हम इसको एक बार में ही फिटिंग करेंगे अच्छी तरीके से। तो अब हम इसको 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। इसके बाद थोड़ा ही सूखने को उसको टाइम मिल जाएगा। देखिए अभी बढ़िया तरीके से स्पिन कर रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं है इसमें। तो हम इसको थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं। तो ठीक है, हम इसको 10 मिनट के लिए छोड़ देते हैं। वीडियो को लाइक कर दें अगर आपको पसंद आती है तो जैसे कि 10 मिनट हो चुके हैं, देख सकते हैं आप बिल्कुल थोड़ा अच्छा हो गया, पक्का हो गया, बिल्कुल सूख चुका है ये अच्छे तरीके से। अब हम इसको फिटिंग कर देते हैं। इसका जो है खोंच आप देख सकते हैं, जो मोटे वाला है वो पहले लगाना है और जो पतले वाला है वो बाद में लगाना है, क्योंकि इसमें फिटिंग अच्छे से तभी होती है। अगर आप पहले पतला लगा देंगे तो उसका मूवमेंट बिगड़ सकता है। तो देखिए बिल्कुल इसको टाइट कर दिया हमने। तो हम इसको घुमा के दिखाते हैं आपको। देखो बिल्कुल बढ़िया तरीके से स्पिन कर रहा है, कोई भी इसमें रुकावट नहीं आ रही है। ये देखिए इसमें कोई भी तरीके का रुकावट नहीं आ रहा और देर तक भी घूम रहा है, कोई दिक्कत नहीं इसमें। तो वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, वीडियो को चैनल सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू।